फैक्ट नंबर 1, तोते के उड़ने की रफ्तार औसतन 24 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। फैक्ट नंबर 2, तोते संगीत की ताल को महसूस कर सकते हैं और समझ भी सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, घोंसला बनाने वाला दुनिया का एकमात्र तोता मोंक पैराकीट प्रजाति का होता है। फैक्ट नंबर 4, तोते का जीवन काल इंसानों की तरह ही होता है और इसकी उम्र 20 साल से 80 साल तक हो सकती है। फैक्ट नंबर 5, अधिकांश तोते एक पैर पर खड़े होकर सोते हैं। फैक्ट नंबर 6, दुनिया का सबसे बड़ा तोता मकाओ लगभग 100 सेंटीमीटर लंबा है। फैक्ट नंबर 7, तोता अकेला ऐसा पक्षी है जो अपने भोजन को पैरों में पकड़कर खाता है। फैक्ट नंबर 8, मुर्गियों के समान एक मादा तोते को हैन कहा जाता है। फैक्ट नंबर 9, तोते भी इंसानों की तरह मोटापे के शिकार होते हैं। फैक्ट नंबर 10, दुनिया का सबसे छोटा तोता पिग्मी है जो हमारी उंगली के आकार का